वाटर पार्क आगे क्या बोल जय बब्बा की। ओए चल यहाँ नहीं कूदना, ये नाला है, आगे कूदना चल। ओए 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 राखी क्यों बांध रही है? जबरदस्ती बहन मत बन, ओए कंगलाऊ, पैसे नहीं दूंगा मैं। अरे राखी नहीं, बैंड है ये। बैंड बजता कहाँ से है? ये बजने वाला नहीं है, एंट्री वाला बैंड है। ओके ओके आई नो, आई एम जोकिंग। भाई इसमें मत जाओ, ये रेल बहुत खतरनाक है। पैदल खतरा भाई, रेल से और जेल से घंटा नहीं डरता। देख नागिन बनने जा रहा हूँ, देख तू वीडियो बना। चल बे चले, बटन दबा दे चल। ओए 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 पापा बचा लो, आगे लगवा दूंगा। तो भाई क्या हुआ? यमराज जी आपके पास आईफोन भी है? तो भाई मैं हूँ। पर तू है मैं बच गया, बच गया। बूंदी चढ़ाऊंगा, बूंदी बच गया। अबे चले, मैं वहां जा रहा हूँ, शाहरुख खान वाला पोज बनाऊंगा। ऐसी वीडियो बनाई हो लड़की क्या कुत्तिया भी दीवानी हो जानी चाहिए तेरे भाई की। आजा कौन सा प्लेट की दीवार पर कौन सा हमारा पानी का पानी, इसको याद दिलाता हूँ, नानी पेट्रोल लेके आग लगाएंगे भाई, आग लगा दूंगा। इतना आग लगा दो भाई। उस्ताद जी उसको देख रहे हो क्या? वन पीस में लेग पीस लग रही है ना, बंदी है मेरी। बंदी नहीं उसकी नहीं कह रहा, मैं उसके पीछे वाले की कह रहा हूँ। वो तो बहन है मेरी। बहन उस्ताद इधर मत मारो, उधर कैमरा लग रहा है, बाहर। भाई इंडिया में क्या चल रहा है? इंडिया में तो टेक्नोलॉजिया। आ गया, चल अंदर आ जा। माजा ने फ्रूटी पिलाओ। अरे आजा गंजेड़ी, अंदर आ जा। मैं दादा ने कौन सा अवार्ड जीत लिया जो माला टांग रखी है? अरे मर गए इसलिए। तो मरने पे अवार्ड मिलता है क्या? अरे ये क्या कर रहा है? पौधे में पानी। अरे ज्यादा माल फूक के आ गया है क्या? ये नकली है, इसमें मत डाल। तो किस में डालूं? मेरे सिर पर डाल दे। पापा ये कुत्ते क्यों नहीं भौंक रहे? अबे ये नकली हैं। तो आप भौंक दो, आप तो असली हो। अबे निकल। गांजा ले, ये सामान लिया। कैसे जाऊं? अरे इन पैरों से जा। पैर तो सो रहे हैं। तो लेट के चला जा। ओके। बॉडी मौक चली लेके आजा गांजा ब्रो गांजा।